कुत्ते के भौंकने को नियंत्रित करने के आसान तरीके। ओ नहीं, यहाँ हम फिर से शुरू होने वाले हैं। वो पल जब आपका कुत्ता कोई आवाज सुनता है जो सिर्फ वो ही सुन सकता है और अचानक वो सोचता है कि वो अगले पुलिस डॉग स्क्वाड के लिए ऑडिशन दे रहा है। लेकिन कोई बात नहीं, हम सभी ने यह अनुभव किया है। अजीब आवाज, पोस्टमैन या फिर बस हवा से आपके पर्दे की हलचल और BAM, आपका कुत्ता चौकस हो जाता है। तो हम इस भौंकने के फ्रीजी को शांत कैसे कर सकते हैं? चलिए इसके बारे में बात करते हैं। पहला कदम है डिसेंसिटाइजेशन। थोड़ा अजीब शब्द है ना? मतलब यह है कि हम आपके कुत्ते को उन आवाजों के प्रति आदी बना रहे हैं। लेकिन हम ये कैसे करेंगे? ये बहुत सरल है, धीरे धीरे एक्सपोजर। हाँ, हम इसे छोटे छोटे कदमों से शुरू करेंगे, जैसे हम उन्हें स्पा डे के लिए ले जा रहे हों, लेकिन आवाजों के साथ। वो आवाज जैसे डोरबेल या जो भी शोर कुत्ते को भड़काता है, उसे बहुत कम वॉल्यूम पर चलाएं। हाँ, इतना कम जैसे मैं बमुश्किल सुन पा रहा हूं। और जब कुत्ता ये आवाज सुने, तब उसे ट्रीट्स, खिलौने या उसकी पसंदीदा पेटिंग से पुरस्कृत करें। हम उस डरावनी आवाज को मजेदार अनुभव बनाना चाहते हैं। एक बार जब वो आवाज से अच्छे अनुभव जोड़ने लगे, तो धीरे धीरे वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं। लेकिन जल्दी मत कीजिए, हम कुत्ते को पैनिक अटैक नहीं देना चाहते, बस थोड़ा सा आवाज का इलाज। अब चलिए कुत्ते को यह सिखाते हैं कि किसी डरावनी आवाज पर चुपचाप रहना चाहिए। तो यहां आती है जादुई क्वाइट कमांड। अब अगर आपका कुत्ता पहले से भौंकने का कमांड जानता है, तो आपको तो काफी भाग्यशाली होना चाहिए। उन्हें भौंकने के लिए कहें, फिर क्वाइट कहें, शांत और सौम्य तरीके से, जैसे आप उन्हें अपनी पसंदीदा टीवी शो देखते हुए भौंकने से मना कर रहे हों। जब वे भौंकना बंद कर दें, तो उन्हें ट्रीट्स या एक अच्छे सिर की खरोंच से पुरस्कृत करें। इसका उद्देश्य क्वाइट को शांत रहने और पुरस्कृत होने से जोड़ना है। और याद रखें, अभ्यास से ही परफेक्शन आता है। आप अंततः अपने कुत्ते से कह सकेंगे, अरे हर आवाज को ड्रामा सीन में बदलने की जरूरत नहीं है, हम इसे संभाल सकते हैं। भौंकने का एक कारण बोरियत भी हो सकता है। हाँ, आपका कुत्ता भौंक सकता है क्योंकि उसके पास अतिरिक्त ऊर्जा है जिसे उसे बाहर निकालने की आवश्यकता है। तो चलिए उसे मजेदार तरीके से थकाते हैं। सुनिश्चित करें कि आपके कुत्ते को पर्याप्त व्यायाम और मानसिक उत्तेजना मिले। खेलें, उन्हें पजल खिलौने दें, या अगर आप थोड़े खास महसूस कर रहे हैं, उन्हें लंबी सैर पर ले जाएं। क्योंकि वो मुझे भौंकना चाहिए वाली ऊर्जा तभी खत्म होती है जब उन्हें अच्छी दौड़ या दिमागी चुनौती मिलती है। एक थका हुआ कुत्ता एक शांत कुत्ता होता है, इस पर विश्वास करें। कभी कभी बात कुत्ते की नहीं होती, यह वातावरण को प्रबंधित करने की बात होती है। अगर आपका कुत्ता बाहर की आवाजों जैसे ट्रैफिक, सायरन या वो पड़ोसी जो रात 2 बजे अपनी सैक्सोफोन बजाने की जिद करता है से संवेदनशील है, तो आप उनके लिए इन विघटन कारक चीजों को कम कर सकते हैं। सफेद शोर मशीन या शांतिपूर्ण संगीत का उपयोग करने का प्रयास करें। ये उपकरण उन डरावनी आवाजों को डुबो सकते हैं ताकि आपके कुत्ते को ऐसा न लगे जैसे वो हर बार एक लाइव एक्शन संस्करण देख रहे हों जब बाहर पत्ता गिरता है। अगर आपका कुत्ता अब भी तनाव में है, तो ऐसे उत्पाद हैं जो उसे ज्यादा शांत महसूस करने में मदद कर सकते हैं। फेरोमोन डिफ्यूजर, शांत करने वाले कॉलर या एंजाइटी रैप्स, ये आपके कुत्ते को कुछ अतिरिक्त मदद दे सकते हैं जब दुनिया बहुत शोर करने लगे। इन्हें आप कुत्ते के लिए वजनदार कंबल जैसा समझ सकते हैं, बस ज्यादा हल्का और ज्यादा आरामदायक। अंत में हमेशा शांत व्यवहार को सुदृढ़ करें। हर बार जब आपका कुत्ता अजीब आवाज पर भौंकता नहीं है, तो उसे यह बताएं कि उसने कुछ अच्छा किया है। ट्रीट्स, प्रशंसा और स्नेह यहां बहुत काम करते हैं। समय के साथ आपका कुत्ता यह सीख जाएगा। अजीब आवाज? कोई बड़ी बात नहीं, मैं शांत हूं और मुझे इसके लिए ट्रीट्स मिल रही हैं। तो ये थे आपके टूल्स, डिसेंसिटाइजेशन, ट्रेनिंग, मानसिक उत्तेजना और शायद कुछ शांत करने वाले उत्पाद, जिनसे आप अपने कुत्ते को एक भौंकने वाली मशीन से एक ज़ेन मास्टर में बदल सकते हैं। और याद रखें, सब कुछ धैर्य से करना होता है। जैसे बुरी झोंक को संभालना सीखने में समय लगता है, वैसे ही सही तरीके से आप दोनों इसमें सफल होंगे। अगली बार तक दोस्तों, आपके कुत्ते के भौंकने की संख्या कम हो
और ट्रीट्स की संख्या ज्यादा हो